जंगल में भयंकर तरीके से शिकार चल रहा था। कभी कोई हिरण को मार रहा था तीर, कभी किसी शेर भालू के पीछे तीर चलाए जा रहे थे। भय के हिन हिन हुंकारों से, भीषण धनु टंकारों से, कोलाहल मच गया भयंकर, मेवाड़ी ललकारों से। एक केसरी सोता था वन के गिरिग्रह के अंदर, रोओं की दुर्गंध हवा से फैल रही थी इधर उधर। सिर के केसर हिल उठते जब हवा झुरकती थी झुरझुर, फैली थी टांगे अवनी पर, नासा बजती थी घुरघुर। जब घोड़े हिनहिना रहे थे, घोड़ों की हिनहिनाहट और हुंकारों से किसी पर्वत की गुफा में एक शेर जो सो रहा था वो जग गया। उसको लगा ये जंगल में क्या हो रहा है। निश्वासों के साथ लार थी, गल्फर से चूती तरतर, खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी थर थर। अंधकारी चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर, मेवाड़ी जन मृग्या से कोलाहल होता था बाहर। कल कल से जग गया केसरी, अलसाई आंखें खोली, झुंझलाया कुछ घुर्राया जब सुनी शिकारी की बोली। पर गुर्राता पुनः सो गया नाहर वह आजादी से, तनिक न डर की परवाह किसी से, लंचक डरा न वादी से। तो शेर जो था उसको थोड़ी गुस्सा आई, वो सो रहा था, उसने कि कहाँ से क्या आवाजें आ रही हैं। पर वो इतना निर्भय शेर था, उसको इतनी नींद आ रही थी कि वो थोड़ा सा घुर्राया और फिर सो गया। पर कोलाहल, किलकारों पर किलकारें उसके कानों में पड़ती थी, ललकारों पर ललकारें। सो न सका, उठ गया क्रोध से, अंगड़ा कर तन झाड़ दिया, हिलस उठा गिरी गहर जब, नीचे मुख कर चिंगाड़ दिया। शिला शिला फट उठी हिले तरु, टूटे व्यों वितान गिरे, सिंहनाद सुनकर भय से जन चित्तपट उत्तान गिरे। शेर की आवाज कानों में आवाज जा रही थी तो वो घबरा गया। वो इतना गुस्सा हो गया कि वो जोर से गुर्राया, जोर से दहाड़ा। उसकी दहाड़ इतनी भयानक थी कि पर्वत की एक एक चट्टान टूटकर बिखर गई, पेड़ हिल उठे। धीरे धीरे चला केसरी आंखों में अंगार लिए, लगे घेरने राजपूत भाला बर्छी तलवार लिए। वीर केसरी रुका नहीं उन क्षत्रिय राजकुमारों से, डरा ना उसकी बिजली सी गिरने वाली तलवारों से। छका दिया कितने जन को, कितनों को लड़ना सिखा दिया, हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो, राजपूत अब ठीक बनो, मौन मौन कह दिया सभी से, हमसा तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह सिंह तुम भी हो, पाला भी है आन पड़ा, आओ हम तुम आज देख लें, हम दोनों में कौन बड़ा। घोड़ों की घुड़दौड़ रुकी, लोगों ने बंद शिकार किया, शक्ति सिंह ने हिम्मत कर बर्छे से उस पर वार किया। तुम राजपूत हो अतः सावधान हो जाओ, अपनी राजपूतानी आन को ठीक से निभाओ। वो शेर ऐसा लग रहा था मानो राजपूतों से कह रहा है कि तुम भी राजपूत हो, तुम भी एक सिंह हो और मैं भी एक शेर हूं। आज हमारा तुम्हारा आमना सामना हो गया है, देखे हम दोनों में से कौन बड़ा है। तो शक्ति सिंह जो थे महाराणा प्रताप के छोटे भाई, उन्होंने अपनी बर्छी से उस पर वार किया। आह न की बिगड़ी ना बात, चंडी के भीषण वाहन की, कठिन तड़ित्सा तड़प उठा, कुछ भाले की परवाह न की। काल सदर्श राणा प्रताप झट तीखा शूल निराला ले, बड़ा सिंह की ओर झपट कर अपना भीषण भाला ले। शेर को जैसे ही चोट लगी शक्ति सिंह की बर्छी से, वो घबराया नहीं, वो शक्ति सिंह की तरफ बढ़ चला। तो महाराणा प्रताप को लगा कि कहीं ये शक्ति सिंह को खत्म ना कर दे। वो अपना भाला लेके उसके सामने आ गए शेर के। ठहरो ठहरो कहा सिंह को, लक्ष्य बनाकर ललकारा, शक्ति सिंह तुम हटो सिंह को, मैंने अब मारा मारा। राजपूत अपमान न सहते, परंपरा की बान यही, हटो कहा राणा ने पर उसकी छाती उत्तान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को, मार नहीं सकते हो तुम, बोल उठा राणा प्रताप ललकार कर, नहीं सकते हो तुम। सिंह को ललकारते हुए महाराणा प्रताप बोले, शक्ति सिंह हटो,
इस शेर को मैंने ये मारा, मैं मारता हूँ शेर को। ये बात शक्ति सिंह को चुभ गई। बोले मैं क्षत्रिय हूं, मेरा ये अपमान कैसे मैं सह सकता हूं। राजपूतों की परंपरा है कि शौर्य प्रकट करने में यदि कोई बाधा डालता है तो वो उसको अपना घोर अपमान मानते हैं। अतः प्रताप के कहने पर हटो हटो, शक्ति सिंह हटा नहीं, वो वहीं खड़ा रहा। उसने आगे बढ़कर प्रताप को कहा कि ये मेरा शिकार है, इसको तुम नहीं मार सकते। तो महाराणा प्रताप ने कहा, शक्ति सिंह तुम मुझे इस तरह ललकार नहीं सकते। शक्ति सिंह ने कहा, बने हो शूल चलाने वाले तुम, पड़े नहीं हो शक्ति सिंह सम किसी वीर के पाले तुम। क्या कहते हो, हटो हटो, हूं वीर नहीं रणधीर नहीं। क्या सीखा है कहीं चलाना भाला बर्छी तीर नहीं। बोल राणा क्या बकते हो, मैंने तो कुछ कहा नहीं। शक्ति सिंह बखरे का यह आखिर तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल के कलंक, धिक्कार तुम्हारी वाणी पर। बिना हेतु के झगड़ पड़े जो वज्र गिरे उस प्राणी पर। राणा का सत्कार यही क्या, बंधु हृदय का प्यार यही। क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा, आगे को काल निकाला यह। तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाला यह। महाराणा प्रताप को बहुत गुस्सा है, शक्ति सिंह उनका भाई है और वो उनसे इस तरह की बकवास कर रहा है। महाराणा प्रताप ने उससे कहा कि देखो, तुम मुझसे इस तरह से बात मत करो, ये शिकार अब तुम्हारा नहीं रहा। इतनी सी बात पर इतना बड़ा बखेड़ा खड़ा मत करो। जिस तरह से तुम बात कर रहे हो, तुम्हें लगता नहीं है कि मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूं? उसके प्रति तुम्हें कोई आदर है या नहीं? अब तक तो मैंने तुम्हारे सारे अपराध क्षमा किए हैं, पर अब यदि तुमने कुछ गड़बड़ करी तो ये मेरा भाला तुम्हारा काम तमाम कर देगा। बात काट कर राणा की वह शक्ति सिंह फिर बोल उठा। डोल उठा मेवाड़ देश, इस बार हलाहल घोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर, उस अवसर पर शक्ति सिंह पर खेल गया अपनी जी पर। बार बार कहते हो तुम क्या अहंकार है भाले का। ध्यान नहीं है क्या कुछ भी मुझ भीषण रण मत वाले का। राजपूत हूं मुझे चाहिए ऐसा कभी सलाह नहीं। तुष्ट रहो या रुष्ट रहो मुझको इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है ए प्रताप मेरे उर का उद्गार नहीं। बिना युद्ध के अब कदापि किसी का है उद्धार नहीं। शक्ति सिंह भी राजपूत था, महाराणा प्रताप के जैसा ही उसके अंदर भी खून गर्म था। वो बोला, देखो अब ये बच्चों वाली बातें नहीं होंगी। मैं कोई बच्चा नहीं हूं कि तुम बार बार मुझे धमकी देते हो। तुमको अपने भाले का इतनी ताकत लगती है तो मेरी ओर भी देख लो, मैं भी भीषण रण का मतवाला हूं। मैं भी क्षत्रिय हूं, मैं उसकी मर्यादा जानता हूं। मुझे तुम्हारी सलाह की आवश्यकता नहीं है। मुख सम्मुख ठहरा हूं मैं, रण सागर में लहरा हूं मैं। हो ना युद्ध इस नम्र विनय पर, आज बना बहरा हूं मैं। विष बखेर कर वैर किया राणा से ही क्या लाखों से। लगी बरसाने चिंगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बड़ा आवेश बड़ा, अब वार न रुकने वाला है। कहीं नहीं पर यही हमारा मस्तक झुकने वाला है। तन कर राणा शक्ति से बोला, ठहरो ठहरो तुम ए मेरे भीषण भाला। भाई पर लहरो लहरो तुम। पीने का है यही समय इच्छा, भर शोणित पी लो तुम। बड़ो बड़ो अब वक्ष स्थल में घुसकर विजय अपीलो तुम। शक्ति सिंह आखिर तुम्हारा करने को तैयार हुआ। लो कर में करवाल बचो, अब मेरा तुम पर वार हुआ। खड़े रहो भाला ने तन को लून किया, अब लून किया। खेद महाराणा प्रताप ने आज तुम्हारा खून किया।